हेलो जी व्हाट्सअप एंड वेलकम बैक टू द घाउस एडिट्स। सो कैसे हो सारे, आई होप कि आप सब बढ़िया होकर हमेशा की तरह। सो आज की इस वीडियो में करने वाले कुछ इस टाइप का एरोप्लेन फोटो एडिटिंग जो कि देखने में काफ़ी अमेजिंग से लग रहा है एंड इजीली आप इस टाइप का एडिटिंग कर पाओगे काफ़ी कम टाइम में। एंड अगर आप इस टाइप क्रिएट करते हो तो मुझे इस टाइप पर टैग करना तो बिल्कुल ना भूलना। तो चल फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके सो गाइस, आपको सबसे पहले क्या करना है, हमेशा की तरह भाई अपने फोन में कर लेना पिक्सार्ट एप्लीकेशन को ओपन। ओके सो मैं अपने फोन के अंदर पिक्सार्ट एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ एंड जैसे भाई पिक्सार्ट ऐप ओपन हो जाएगा उसके बाद आप सभी को सिंपल वहाँ पे करना क्या है कि आप सभी को वहाँ पे इस वाले बैकग्राउंड को ओपन कर लेना पिक्सार्ट के अंदर। ओके एंड इस पर यहाँ पे मैं जो भी यूज़ करूँगा इस फोटो के लिए बैकग्राउंड पेज वो सारे के लिंक आपको हमेशा तरह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप सब वहाँ से जाकर डाउनलोड कर लेना। तो इस वाले बैकग्राउंड को लाने के बाद आप सबको यहाँ पे ऐड फोटो में आना एंड ऐड फोटो में जाने के बाद आप सबको सिंपल यहाँ पे ऐड कर लेना अपने फोटो को भाई। सो मैं यहाँ से ऐड कर लेता हूँ। ओके एंड इस फोटो को पहले से कट आउट करके रखा हूँ। सो अगर आपको कट आउट करनी है तो प्राइवेट में वीडियो आ रही है, जाकर आप लोग ये वीडियो देख लेना, आप लोग कट आउट करना सीख जाओगे। ओके एंड अपने फोटो को लाने के बाद आप सबको नीचे की तरफ जो यहाँ पे एक शैडो टाइप का बना दिख रहा भाई, वहाँ पे आप सब अपने स्टेप से अपने फोटो को सेट कर लेना। ओके एंड जैसे आप अपने फोटो को परफेक्ट अच्छे तरीके से सेट कर लोगे उसके बाद सिंपल आप सभी को गाइस यहाँ पे करना क्या है कि डन कर देना। ओके सो मैंने यहाँ पे कर लिया डन, आप सब देख सकते हो। और इस टाइप से आप सबको परफेक्ट सेट करने के बाद आप सभी को गाइस यहाँ से जो से मतलब कुछ भी मतलब आपको फिर से चले आना ऐड फोटो के अंदर एंड ऐड फोटो में आने के बाद आप सबको यहाँ पे एक एरोप्लेन का पीएनजी है उसे आप सबको यहाँ पे ऐड कर लेना, जैसे कि मैं यहाँ पे किया हूँ आप सब देख रहे हो। ओके एंड इस एरोप्लेन को पीएनजी को लाने के बाद आप सबको इस टाइप से स्काई की तरफ यहाँ पे ऊपर की साइड में सेट करना, जैसे कि मैं कर रहा हूँ। ओके एंड इस टाइप से आप अच्छे तरीके से थोड़ा सा टाइम देकर सेट करना, परफेक्ट मतलब सही सा करना एंड सेट करने के बाद आप सबको सिंपल यहाँ पे डन कर लेना गाइस। ओके एंड आप सब देख सकते हो हमने यहाँ पे परफेक्ट सेट कर लिया और हमारा यहाँ पे एडिटिंग जो वो कंप्लीट हो चुका पिक्सार्ट के अंदर। इसलिए हम लोग क्या करेंगे कि अपने इस फोटो को यहाँ ड्रॉ टूल के अंदर आएंगे एंड 3 डॉट पे क्लिक करके सेव इमेज कर लेंगे और उसके बाद फिर हम लोग अपने इसी फोटो को फिर हम लोग ओपन करेंगे लाइटरूम एप्लीकेशन के अंदर। ठीक है, जो कि मेन स्टेप बाय जो हमारा मेन रोल आता है। सो काफ़ी अच्छी टचिंग हमारा लाइटरूम के अंदर होने वाला, वो हम लोग कैसे करेंगे वो आप सब देखो वीडियो को। ओके सो लाइटरूम के अंदर अपने फोटो को लाने के बाद आप सबको कलर वाले ऑप्शन में आना है एंड यहाँ पे आप सबको वाइब्रेंस दिख रहा है, आप सबको यहाँ पे वाइब्रेंस को इंक्रीज़ कर देना है। ओके एंड उसके बाद हम लोग को मिक्स टूल में चले आना। ओके एंड मिक्स में आने के बाद आप सबको यहाँ पे ऑरेंज कलर दिख रहा है, ऑरेंज कलर का लुमिनेंस यहाँ पे आप सबको इंक्रीज़ करना, कुछ 20 के आसपास ऐसा रखना। उसके बाद आप सबको यहाँ पे एक्वा कलर पे आना है एंड इसका ह्यू को आप लोग को ब्लू साइड मतलब प्लस की साइड में रखना और सैचुरेशन को इंक्रीज़ करना। ओके और उसके बाद फिर आप लोग को चले आना यहाँ पे ब्लू कलर पे और इसका ह्यू को माइनस की तरफ रखना है और इसका सैचुरेशन को इंक्रीज़ करना। ओके एंड इस टाइप से करने के बाद आप सबको सिंपल जो है गाइस मिक्स टूल से कर देना डन एंड डन करने के बाद फिर आप सबको चले आना इफेक्ट वाले ऑप्शन में एंड यहाँ पे आप सबको क्लैरिटी को इंक्रीज़ करना है, कुछ 20 ऐसा रखना एंड विग्नेट को माइनस की तरफ रखना है। उसके बाद फिर आप सबको यहाँ डिटेल वाले ऑप्शन में शार्पनेस को इंक्रीज़ कर देना, कलर नोआ रिडक्शन को इंक्रीज़ कर देना एंड स्मूथनेस को। एंड उसके बाद बिफोर एंड आफ्टर आप सब फोटो का देख सकते हो, बिफोर एंड आफ्टर। सो एक चीज़ और करना रह गया भाई, वो हम लोग यहाँ पे सिलेक्टिव का ऑप्शन देखा, हम लोग सिलेक्टिव में आएंगे यहाँ प्लस का आइकन पे इस पर टैप करेंगे एंड ये राउंड सा सर्कल वाला ले लेंगे एंड उसके बाद हम लोग अपने से ऐसा जो हमारा फोटो है उसके ऊपर इस टैप से ड्रैग करेंगे एंड यहाँ पे लाइट वाले ऑप्शन में हम लोग टैप करेंगे एंड इसका एक्सपोजर हम लोग यहाँ पे इंक्रीज़ कर देंगे। ओके एंड उसके बाद हम लोग सिंपल यहाँ पे डन करेंगे एंड फिर से हम लोग इसके बाद हम लोग चले जाएंगे सिलेक्टिव में एंड यहाँ से फिर से प्लस वाले पे टाइप करेंगे एंड ये जो 4 एंगल टाइप का बनेगा इसे लेना है और इसे नीचे की तरफ से इस टाइप से ऐसे यहाँ पे सर्कल बनाना और इसका एक्सपोजर माइनस की तरफ रखना। ओके सो ये भी सेट है एंड इसके बाद सिंपल डन करेंगे एंड बिफोर एंड आफ्टर देख सकते हो आप सब। सो काफ़ी अच्छी चमक आ गई हमारे फोटो के अंदर लाइटरूम से टच करने के बाद। सो आई होप कि आज की वीडियो आप लोग को अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर से करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी कर लेना एंड अगर आप स्टाफ क्रिएट करते हो तो मुझे स्टाफ पे जरूर से टैग करना। मैं मिलता हूँ फिर किसी न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।